जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप हमारा चैनल देख रहे हैं टेडी गोट फार्म। तो जी भाई, आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूं वो जी बहुत ही मुफीद है। ये जी है जी जानवरों को अगर खांसी लग जाए, क्योंकि इस मौसम में जी बहुत सारे जानवरों को खांसी हो रही है। तो वजह ये होती है कि मौसम चेंज होने की वजह और कुछ इस तरह से होती है कि जब हम मगरिब की अजान के बाद जानवरों को पानी देते हैं तो जी जानवरों को बहुत ज़्यादा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हो जाता है। तो पहली एहतियात ये है कि जी मगरिब के बाद जी जानवरों को पानी देना ही नहीं चाहिए। यानी मगरिब से पहले पहले पानी पिला दें तो जी जानवर आपके खांसी वगैरह नहीं लगेंगे। लेकिन दूसरी बात यह हो जाती है कि जब मौसम चेंज होता है फिर भी हो जाती है, लेकिन एहतियात करेंगे तो कोई 50% फ़र्क पड़ जाता है जानवरों को। तो ये जी जानवर देख रहे हैं, इसको हो गया जी खांसी। तो ये जी आज आपके साथ मैं वीडियो शेयर करूंगा। वीडियो जी आपने लास्ट तक देखनी है, मुकम्मल वीडियो देखनी है आपने। तो फिर इंशाल्लाह से आपके जानवर को किसी को भी खांसी है, इंशाल्लाह से वो ठीक हो जाएगा। मैं इसको देने लगा हूँ जी भाई सिरप, शरबत। तो वो बहुत ही सस्ता है, वो आपको मिल जाएगा आसानी के साथ। तो वो आप देंगे, इंशाल्लाह से आपका जानवर भी ठीक हो जाएगा और आपके फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा होगा। यानी जानवर अगर बीमार हो तो खाता पीता भी कम है, यानी वो ग्रोथ भी उस तरीके से नहीं करता, अगर खाली खांसी भी क्यों ना हो। तो जी वीडियो आपने लास्ट तक देखनी है और जी चैनल को आपने सब्सक्राइब लाजमी कर देना है, ताकि जी हमारी आने वाली न्यू वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और ये जी जनाबे अली इंजेक्शन हमने ले लिया 5 ml। ये आप देख सकते हैं। बकाया मैं आपको सिरप का मुकम्मल नेम और कहाँ से मिलेगा ये भी मैं आपको बता दूंगा। ये जी 5 ml हो गया। तो इसमें लेना जी 5 ml पानी। ये वाला बकाया मैं आपको मुकम्मल दिखा दूंगा। आपने को पहले मैं देने का तरीका बता देता हूँ, फिर मुकम्मल डिटेल शरबत का क्या नेम है और क्या इसकी प्राइस वगैरह और कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको इंशाल्लाह सब शेयर कर दूंगा आपके साथ। तो ये हो गया जी 10 ml। 5 ml हो गया भाई शरबत यानी सिरप, और 5 ml हो गया जी भाई पानी। और ये जी दाढ़ी से पकड़ के फ़ीमेल को। तो ये इंशाल्लाह से 2-3 मरतबा ज़रूरत पड़ेगी देने में। तो फिर इंशाल्लाह से ये जी फ़ीमेल बिल्कुल सही हो जाएगी, यानी जितनी भी इसकी खांसी है। ये जी देख सकते हैं कि चला गया है और ये जी फ़ीमेल ने ले लिया है। और ये इंशाल्लाह से अगर दोबारा देने की ज़रूरत पड़े तो जी भाई आपने 24 घंटे के बाद दोबारा देना है। यानी जब आपने रात के टाइम बकरियों को वंडा शंडा पानी शनी सब पिला दिया, तब जी आपने ये जाके सिरप देना है। ये आप देख रहे होंगे कि शाम हो गया, मगरिब के बाद ये जी मैंने इसको शरबत दे दिया है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर आपको देना पड़ा तो 3 दिन का इसका कोर्स कंप्लीट करें और इंशाल्लाह से आपका जानवर की जितनी भी ज़्यादा शदीद खांसी है, कुछ जानवरों को जी रेशे वाली खांसी हो जाती है, कुछ को खुशक, तो कोई भी खांसी है तो इंशाल्लाह से जी जानवर आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो बकाया इस तरह की और भी इंशाल्लाह आपके साथ मालूमात शेयर किया करेंगे बकरियों के हवाले से, गोट फार्मिंग के हवाले से। तो जी आपने चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना है। और एक और बात है, ये भाई कोई नहीं है कि ये सिरप है जो सा गब्बन बकरी को दे सकते हैं, खाली को दूध वाली। ये भाई कोई भी बकरी है आपकी, या गब्बन है या सूने वाली है या फ्रेश क्रॉस है या खाली है या दूध वाली है, भाई आप सब जानवरों को दे सकते हैं। जो भी मैं मेडिसन होती है वो जी लाजमी बताता हूँ कि गब्बन बकरी को देनी है कि नहीं। और लेकिन ये वाला जो सा सिरप है ये जी आप दे सकते हैं गब्बन बकरी को भी। और ये जी आप देख सकते हैं, ये है जी सिर्फ कफ केयर। ये अब आपको जी सही नज़र आ रहा होगा, कफ केयर। ओके। और ये जी भाई आप उर्दू में भी दे सकते हैं कि ये जनाब अलिया है जी, इसका नाम कफ केयर, खांसी से आराम के लिए। ये बकाया जी ऊपर खुराक और तरीका इस्तेमाल भी बताया हुआ है। ये भाई है जी 450 ml। और ये जी आपको मिलेगा इंसानों वाले मेडिकल स्टोर से। ये आप इसका रेट भी देख सकते हैं कि ये जी भाई है 400 रुपये का। तो बकाया इसकी एक्सपायर डेट भी लिखी हुई है, ये मैंने आपको बता दिया है कि ये जी भाई कफ केयर आपको इंसानों वाले मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। अगर कोई आपका कोई जानवर हो, आपका कोई डॉक्टर है वाकिफ़, यानी जो सा इंसानों का इलाज करता है, तो ये जी जब हम दवाई लेने जाती है तो खांसी में ये छोटा सा सिरप छोटी सी बोतल में हमें बना के देते हैं, जो उनसे हमने पानी में मिला के इस्तेमाल करना होता है। तो ये वही सिरप है। ये मैंने डॉक्टर के साथ रब्ता किया था, तो मैंने कहा एक बोतल ला दो, तो उसने तो जी मुझे पूरी बोतल ही ला दी है। तो ये जी आप भी ले आएँ, और ये आपका कोई 1 साल तक ख़त्म नहीं होना,
क्योंकि जब जानवर को खांसी होती है तो बड़े बड़े इंजेक्शन लेके आते हैं। तो जी इंजेक्शन से बेहतर है जी सिरप, जो उनसा हम पिला सकें, तो उससे जी जानवर इंशाल्लाह से बिल्कुल ठीक हो जाता है। ये भी आप एक सिरप ले आएँ, अगर आपके पास 40-50 जानवर भी है तो भाई 400 रुपये का इतना ख़र्चा नहीं है। ये आपको आसानी से मेडिकल स्टोर से भी मिल जाता है, यानी इंसानों वाले मेडिकल स्टोर से। अगर कोई आपका कोई डॉक्टर है वाकिफ़, तो वो तो आपको हो सकता है कि फ्री दे दे। तो ये मैं भी ले आया हूँ। तो इसका जी एक और फ़ायदा है कि जब मुझे भी खांसी होती है या हमारे भी किसी को होती है तो हम भी यही सिरप इस्तेमाल करते हैं और जी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ये जी आप भी पिएँ और जानवरों को भी दिएँ, जानवर को भी दें, इनको भी जी आप फैमिली समझें, तो इंशाल्लाह से आपका जानवर भी बेहतर हो जाएगा, खांसी भी ख़त्म हो जाएगी और आपका जानवर सेहत तंदुरुस्त रहेगा। और ये जी देने का तरीका है जी, आपने हल्का सा पानी नीम गर्म कर लेना है, हल्का सा, तो पानी में मिला के देना जब भी आपने देना, खुद भी पिएँ और जानवरों को भी पिलाएं। और इसका जी आप असर देखेंगे कि जी माशाल्लाह कितना बेहतरीन है। ये जौन सी भी भाई मैंने मेडिसिन आपको बताई है वो आपको बाज़ार से आसानी के साथ मिलती है। मैं ये नहीं कहता कि भाई ये चीज़ इस्तेमाल करें, मेरे से लेने की ज़रूरत नहीं है, और ना ही मैं सेल करता हूँ। इस वजह से मैं आपको बाज़ार की बता रहा हूँ, जो भी खुराक जो भी वंडा होता है कि आप जी लेके आएँ और आपको फ़ायदा भी हो। तो जी चैनल को आपने सब्सक्राइब लाजमी करना है। तो वीडियो आपको कैसी लगी या आपने कमेंट्स बॉक्स में लाजमी बतानी है। तो लो भाई मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।